तो दोस्तों ये टायर जब चलता है ना गाड़ी तो इसमें घर कर के आवाज़ आ रही है। तो हम देखेंगे आवाज़ कई की है। ये है गाड़ी, देखिए इस तरह से आवाज़ आ रहा है घर घर। तो ये क्या हो रहा है मालूम क्या, इसके ये गाड़ी के शायद स्पोक टूटे हुए हैं। एक स्पोक, 2 3 5 स्पोक टूटे हुए हैं गाड़ी के। तो ये जो टायर है ये घिस रहा है चैन कवर को। देखिए चैन कवर को घिस रहा है आउट होने की वजह से। तो हम खोल के इसे इसमें स्पोक डाल देंगे और फिर देखेंगे डग होता है कि नहीं या फिर ही फिरता है। ये देखिए डग है, गाड़ी में आवाज़ आ रहा है घर घर। ठीक, तो हेलो दोस्तों, देखिए अभी शाम हो चुकी है और हमने जो रिम थी वो बिठा ली है। अभी इसमें ना तो कोई डग है और ना ही कोई मतलब स्पोक टूटा हुआ है। हमने सब स्पोक इसके नए डाले हैं और इसमें कोई डग नहीं है। गाड़ी हम 100 की स्पीड से चला रहे हैं तो भी मतलब वाइबल नहीं कर रही है। तो इस तरह से ये पूरा हो चुका है और आवाज़ भी नहीं आ रहा है, देखिए। तो दोस्तों इसी तरह के मेरे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।